दोस्तों एक इंसान को खांसी होना एक नॉर्मल बात है, यानी हर किसी को खांसी आती है। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि हमें खांसी क्यों आती है, इसका रीजन क्या है? तो दोस्तों जब हमारे श्वसन मार्ग और लंग्स में कोई इन्फेक्शन होता है या इनमें कोई बाहरी कण जैसे धूल का कण या कोई चीज घुसती है तो हमारा शरीर हमारे दिमाग की हेल्प से एक रिएक्शन देता है। हमारा शरीर फेफड़ों से तेज हवा का धक्का बाहर निकालता है ताकि श्वसन मार्ग और फेफड़ों में फंसा हुआ कोई भी कण, सूक्ष्म जीव या रोगाणु मुंह के रास्ते से बाहर निकल जाए और हमारी बॉडी सेफ रहे, और इसे ही हम खांसी कहते हैं। ऐसी गजब की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। टेक केयर, लव यू ऑल।